क्या आपको बार बार खांसी और गले में खराश परेशान कर रही है? बेनाड्रिल कॉफ सिरप एक ट्रस्टेड ब्रांड है जो कई सालों से खांसी में राहत देने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इसमें है डिफेनहाइड्रामीन, जो एलर्जी और कफ को कम करता है, और अमोनियम क्लोराइड और सोडियम सिट्रेट, जो बलगम को ढीला करके बाहर निकालने में मदद करते हैं। यह सिरप ड्राई कॉफ और वेट कॉफ दोनों में राहत देता है। लेकिन ध्यान रखें, ये बच्चों के लिए डॉक्टर की सलाह से ही दें, और इसे लेने के बाद ड्राइविंग या मशीन चलाने से बचें, क्योंकि नींद आ सकती है। तो अगर खांसी लगातार परेशान कर रही है, तो डॉक्टर की सलाह से बेनाड्रिल सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं।